रुला देने वाली अनोखी प्रेम कहानी। दुनिया में लोग किस किस मुसीबत में रहते हैं, कितनी कितनी परेशानियां झेलते हैं, ये कोई नहीं जानता। जब घर से बाहर निकलो और आंखों की नज़र से नहीं बल्कि दिल की नज़र से देखो तो पता चलता है कि इस दुनिया में सबके पास कोई ना कोई परेशानी या मुसीबत है। लेकिन फिर भी लोग अपनी परेशानी का सामना करके खुशी के साथ अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं। मुझे लगता है कि हम अपनी छोटी छोटी से परेशानियों से ही घबरा जाते हैं और कुछ लोग बड़ी से बड़ी परेशानियों से ज़िंदगी भर लड़ते हैं। मेरा सामना भी एक ऐसी ही लड़की से हुआ जो शायद सबसे बड़ी परेशानी से लड़ रही थी। उसके ऊपर कई सारी जिम्मेदारी भी थी। न जाने उसके अंदर परेशानी से लड़ने की ताकत कहाँ से आती थी। वो हमेशा मुस्कुराती रहती और उसकी इसी मुस्कान पर मैं फ़िदा हो गया था। मेरी नई सरकारी टीचर की नौकरी लगी थी। मेरी जिस स्कूल में पोस्टिंग हुई रेशमा भी वहीं काम करती थी, लेकिन उसकी नौकरी सरकारी नहीं थी। उसकी उम्र भी ज़्यादा नहीं थी। उसकी मासूमियत और मुस्कान ने मुझ पर अजीब सा जादू कर दिया था। रेशमा ज़्यादा किसी से बात नहीं करती थी, लेकिन मैं उससे बात करने का बहाना ढूंढता रहता। धीरे धीरे वो भी मेरी तरफ बढ़ने लगी थी, लेकिन न जाने उसे मेरी तरफ आने से कौन रोकता था। एक दिन मैंने इसकी वजह पूछ ही ली। उसने अपने बारे में सब कुछ बता दिया। उसकी कहानी सुनते सुनते मेरी आंखों में आंसू आ गए। बहुत ही दर्दनाक कहानी थी उसकी। जब रेशमा 3 साल की थी तो उसके पिताजी उसको छोड़कर चले गए। जब वो 19 साल की हुई तो उसकी शादी करवा दी गई। शादी के 5 साल बाद उसका पति की अचानक से मौत हो गई। उसका एक 7 साल का बेटा भी है। कुछ साल के बाद उसे एक लड़के से प्यार हुआ। उसने उसे धोखा दे दिया। रेशमा ने मुझे कहा कि अब उसे किसी पर भी विश्वास नहीं है। वो अपनी दुनिया में खुश है। अभी भी मेरा दिल रेशमा के लिए धड़क रहा था। मैंने बिना कुछ सोचे समझे उसके सामने शादी का प्रस्ताव रख दिया, लेकिन उसने मना कर दिया। मैंने फिर भी उसका साथ नहीं छोड़ा। अब रेशमा भी मेरे साथ ज़्यादा समय बिताने लगी थी। उसे भी मुझ पे प्यार होने लगा था। एक दिन हम दोनों ने शादी कर ली। मैंने उसके बेटे को भी अपने पास बुला लिया। अब हम साथ में रहते हैं। सच में रेशमा जितनी खूबसूरत दिखती है उतनी समझदार भी है। अब उसकी ज़िंदगी में खुशियाँ आ गई। मैंने उसे कभी दुखी नहीं देख सका। सब्सक्राइब नाउ।